अस्सलाम वालेकुम। आजकल मौसम सर्दी का है और बहुत सारे लोग हम देखते हैं उनको खांसी होती है, सर सर में तेज़ बुखार होता है, किसी चीज़ से ठीक नहीं होती, तो शिकायत करते हैं कि इतनी मेडिसिन ले ली फिर भी फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसके हवाले से मैं बात करता हूँ कि ये क्यों होती है, लोग ठीक क्यों नहीं होती और क्या करना चाहिए इसके साथ। असल में जब ये लोग आते हैं तो उनको डायग्नोज नहीं किया जाता और वैसे ही उनको एंटीबायोटिक दी जाती है जिससे लोगों को किसी किस्म का फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि ये बैक्टीरियल नहीं होती। जब उनको डायग्नोज किया जाता है तो ना उनके अंदर नमूनिया की शिकायत होती है, ना कोई और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, लेकिन ये असल में वायरस की वजह से होता है जो इनके लिए एंटीवायरल की ज़रूरत होती है, लेकिन किसी को पता नहीं चलता, वो एंटीबायोटिक दे देते हैं जिनसे वो लोग ठीक नहीं होती। पहली बात यह है कि अगर आप इन दवाइयों से ठीक नहीं होती तो फिर ये वायरल बीमारी 10 दिन के अंदर अंदर खुद ब खुद ठीक हो सकती है। और अगर आप एहतियात करना चाहते हैं तो उनके लिए मैं आपको 3-4 बातें बताता हूँ, वो आप कर लें। पहली एहतियाती तदबीर ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा गर्म पानी पिया करें। दूसरी बात यह है कि आप गर्म कमरों में रहें, अचानक गर्म कमरे से बाहर ना निकलें। जब आप गर्म कमरे में बैठे हैं तो फिर अचानक बाहर ना निकलें, क्योंकि बाहर मौसम बहुत चेंज होता है, उससे भी आपको हो सकता है। दूसरी बात यह है कि गर्द गुबार बहुत ज़्यादा है आजकल मौसम की खुश्की की वजह से, तो उससे भी ये मसला आपको हो सकता है। तो ये एहतियाती तदाबीर आप इख्तियार कर लें, इंशाल्लाह इनसे आप ठीक हो जाओगे। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।